वेलकम टू कलीम ऑटोमोबाइल। रेनॉल्ट की ट्रीवर कार, ये कार जो है इंश्योरेंस वर्क के लिए आई है। ये कार स्टार्ट तो हो रही है पर कार के कारपेट के ऊपर में सीट लेवल तक ये कार में वाटर आ गई थी। कलीम ऑटोमोबाइल में सर्विस कैसा लगा, थोड़ा सा आप सर्विस यहाँ का बहुत ही अच्छा है। जो एम्प्लॉयज़ है उसके भी बिहेवियर बहुत अच्छा है, काम भी बहुत बढ़िया है। मैंने ऑलमोस्ट 20-25 किलोमीटर चलाया गाड़ी। जी सर, काफ़ी अच्छा है। सर्विस को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है। गुड सर्विस, एक्सेलेंट। थैंक यू सो मच। थैंक यू। वेलकम सर।